और जो है दोस्त एक टीवी के बारे में बताएंगे। देख सकते हैं यहाँ पे जो है ना ये एलईडी टीवी है। और इसमें क्या प्रॉब्लम है ना कि इसमें साउंड वाला प्रॉब्लम है। तो साउंड जो है से किस प्रकार का दे रहा है वो पहले हम आप लोग को सुना दे रहे हैं, उसके बाद हम आप लोग को दिखाएंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो यहाँ पे टीवी पे फोकस हम करेंगे इस जगह पे, और इसमें हम पावर देंगे सबसे पहले नंबर, यहीं दिखाइएगा। तो यहाँ से हम पावर दे दिए हैं और टीवी को यहाँ से ऑन कर ले रहे हैं रिमोट से इस जगह से, और इसको इस जगह से हम ऑन करेंगे सबसे पहले नंबर। तो यहाँ पे ये ऑन कर दिया, इस प्रकार से ऑन हो गया है। और ऑन होने के बाद जो है ना यहाँ पे इस प्रकार से लिख के आया, और लिख के आने के बाद आइएगा सर इधर थोड़ा सा। अब इसमें हम ऑडियो वीडियो केबल भी लगाएंगे इस जगह पे, और केबल लगाने के बाद आप लोग को दिखाएंगे। इस प्रकार से पकड़िएगा, यहाँ पे ऑडियो वीडियो केबल हम लगा ले रहे हैं बैक साइड में। और लगाने के बाद जो है ना इसमें हम लाइट दे देंगे डीटीएच में। तो लाइट हम दे देते हैं यहाँ से। इसका लाइट कहाँ से देते हैं? सेटअप बॉक्स वाला लाइट कहाँ उसमें देते हैं। और यहाँ पे इस प्रकार से लिख के आया, लेकिन साउंड आप लोग को हम सुनाएंगे। अभी देख सकते हैं चल रहा है, तो इसमें दिखाते हैं आप लोग को साउंड। भारत अभियान की शुरुआत भी की है। अब तो 1.5 करोड़ से अधिक युवा पूंजीकरण हो चुका है। इस प्रकार से जो है ना प्रॉब्लम है इसमें साउंड वाला। अब यहाँ पे जो है ना टीवी को हम बंद कर दिए हैं। टीवी को बंद करने के बाद जो है ना इसमें वोल्टेज को सबसे पहले नंबर चेक करेंगे कि ये प्रॉब्लम किस जगह से है, वो दिखाएंगे हम अपने वीडियो में। तो चेक करने के लिए क्या करना होगा, इसको हमको इस जगह से हटाना होगा। यहाँ से पैनल को हटा लेंगे इस जगह से। तो हटाने के लिए क्या करना होगा, जितना भी जैक है ना नीचे में उसको निकाल लेना है। तो इस प्रकार से निकालने के बाद इसको हम साइड में कर दे रहे हैं, यहाँ पे रख दे रहे हैं। रखने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे जो है ना इसको इस प्रकार से खोल दिए हैं। और खोलने के बाद आप लोग को हम जूम करके दिखा रहे हैं यहाँ पे। इसको इस प्रकार से खोल दिए हैं, और खोलने के बाद अब जो है ना वोल्टेज को हम चेक करेंगे कि वोल्टेज से प्रॉब्लम है या आईसी से दिक्कत है। तो उसके लिए सबसे पहले नंबर इस जगह पे हम चेक करके भी दिखाएंगे आप लोग को वोल्टेज। पकड़िएगा इसको थोड़ा, और यहाँ पे मल्टीमीटर को रख दे रहे हैं। और इसको जो है ना 20 वोल्ट पे हम सेट कर लिए हैं मल्टीमीटर को। यहाँ पे रखने के बाद इस जगह पे एकरे में देखिए यहाँ पे, और ऊपर करिए थोड़ा। और यहाँ से फिर से दोबारा से हम पावर दे दे रहे हैं। इसमें हम पावर दे दिए हैं एलईडी टीवी में। और पावर देने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे लाइट आ गया, दिखाइएगा यहाँ पे लाइट आ गया है। अब इसमें हम वोल्टेज को चेक करेंगे। तो सबसे पहले नंबर वोल्टेज चेक करेंगे कि 12 वोल्ट इसमें आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो उसको चेक करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ से हम 12 वोल्ट चेक कर लेंगे इस डायोड पे। देख सकते हैं वहाँ पे मीटर पे जो है ना 12 वोल्ट सही बन रहा है। यानी कि कहने का मतलब पावर सेक्शन इसका ओके है। यानी कि ऑडियो आईसी से इसमें दिक्कत है। यहाँ पे जो ये आईसी लगा हुआ है ये वाला, इससे दिक्कत है। इस जगह पे लगा हुआ है ना ये आईसी, यहाँ पे ऑडियो आईसी से इसका दिक्कत है। तो इसके लिए क्या करना होगा, इसके लिए एक मॉड्यूल का हम यूज करेंगे यहाँ पे, जो कि हम अपने वीडियो में आप लोग को दिखा देंगे। और ये मेरे पास जो है ना मॉड्यूल है दोस्त इस प्रकार का। तो इसी मॉड्यूल का हम कनेक्शन आप लोग को दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले नंबर जो है ना इसमें हम केबल को सोल्डिंग कर ले रहे हैं, और सोल्डिंग करने के बाद जो है ना आप लोग को दिखाते हैं कि इसका कनेक्शन हम किस प्रकार से कर रहे हैं, वो दिखाएंगे हम अपनी वीडियो में। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार का मॉड्यूल है, इसी को लगाने वाले हैं आज हम अपनी वीडियो में आप लोग को। और यहाँ पे जो है ना दोस्त मॉड्यूल का सेटअप हम कर लिए हैं। और सेटअप करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे जो है ना 5 वोल्ट सप्लाई के लिए 2 केबल को जोड़े हैं, ऑडियो आउटपुट ऑडियो इनपुट के लिए 3 केबल को जोड़े हैं, और बाकी 2 जो है ना ऐसा स्पीकर का केबल यहाँ पे जुटा हुआ है, जो अलग अलग जुटा हुआ है। उधर रेड कलर में है और ब्लैक कलर में जो है ना वो ऑडियो के लिए है। तो यहाँ पे इसका कनेक्शन तो हो गया। अब कनेक्शन होने के बाद इसका कनेक्शन हम मदरबोर्ड के साथ में कर ले रहे हैं, और करने के बाद आप लोग को दिखा रहे हैं कि इसका कनेक्शन हम किस प्रकार से किए हैं, वो दिखाएंगे हम अपनी वीडियो में आप लोग को इस जगह पे। और यहाँ पे जो है ना दोस्त कनेक्शन हम कर लिए हैं, तो आप लोग को जूम करके दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हेडफोन का जो आउटपुट रहता है ना, उसके साथ में हम 3 वायर को जोड़े हैं। तो 3 वायर को जोड़े हैं, तो यहाँ पे आप लोग को दिखा दे रहे हैं। ये जो वायर है ना ये वाला, ये जो वाइट कलर का जो वायर नज़र आ रहा है दिख रहा है, उसे जो है हम ग्राउंड के साथ में जोड़ दिए हैं। और बाकी जो 2
वायर है ना ब्लू कलर में, उसे जो है ना से R1 और L1 के साथ में जोड़ दिए हैं। तो यहाँ पे इसका कनेक्शन कंप्लीट हो गया, और कनेक्शन कंप्लीट होने के साथ में यहाँ पे जो है ना ऑडियो मॉड्यूल किट यहाँ पे ये वाला है। तो इसका हम सेटअप सबसे पहले नंबर कर ले रहे हैं, उसके बाद दिखा रहे हैं। थोड़ा अकेले में आज वीडियो हमको बनाना पड़ रहा है, इसके लिए थोड़ा प्रॉब्लम है दोस्त। और यहाँ पे जो है ना इस कैपेसिटर से जो है 5 वोल्ट हम सप्लाई ले लिए यहाँ पे से। यहाँ पे 5 वोल्ट सप्लाई आप कैसे पता कर सकते हैं उसके बारे में भी बता दे रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं 470 यूएफ में जो है ना ये कैपेसिटर लगा हुआ है, थोड़ा चमक जा रहा है तो हम क्लियर कर ले रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आप लोग को क्लियर करके दिखाते हैं। ये जो कैपेसिटर लगा हुआ है ना यहाँ पे देख सकते हैं 10 वोल्ट 470 यूएफ में ये कैपेसिटर लगा हुआ है। तो ये 10 वोल्ट है, तो कहने का मतलब है ना कि 5 वोल्ट ही सप्लाई ये आउटपुट करेगा इस जगह से। तो यहाँ पे ये 5 वोल्ट ही सप्लाई आउटपुट कर रहा है। तो इसी पे जो है ना यहाँ पे हम कनेक्शन कर दिए हैं ये वायर का, 2 वायर का। तो इसको सबसे पहले नंबर इस जगह पे हम सेटअप कर ले रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद आप लोग को दिखा रहे हैं कि इसका सेटअप हम किस प्रकार से किए हैं। और इस जगह पे हम पावर देकर एक बार हम लाइट देकर इसमें चेक कर ले रहे हैं तो ऑडियो मेरा बज रहा है कि नहीं बज रहा है। तो अभी बिना पैनल के हम इसको ऑन करते हैं यहाँ पे। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है ना इसको ऑन कर ले रहे हैं, रिमोट से जो है ना इसे ऑन कर दे रहे हैं। ये ऑन हो गया है यहाँ पे एलईडी टीवी। और ऑन होने के बाद आप लोग को साउंड सुनाते हैं। तो यहाँ पे स्पीकर है, यहाँ पे माइक को रखेंगे। तो इस प्रकार से माइक अब जो धारा 370 वहां से हटा दी गई, उसके हटने के बाद वहां पर परिस्थितियां काफी अनुकूल है, इस बात का भी दिक्कत नहीं है। तो अब इसके बाद क्या करेंगे, इसे फाइनल कस ले रहे हैं, उसके बाद आप लोग को दिखा रहे हैं इस जगह पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मॉड्यूल का जो सेटअप है ना यहाँ पे इस जगह पे हम कर लिए हैं। यहाँ पे इसको ग्लू गोंद से जो है ना यहाँ पे चिपका दिए हैं। थोड़ा अकेले वीडियो बनाना पड़ रहा है दोस्त, उसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं अपनी वीडियो में। यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से इसका सेटअप यहाँ पे कंप्लीट हो गया। और ये केबल जो है ना 2 केबल यहाँ पे मदरबोर्ड के इनपुट मतलब पावर में एक जोड़ दिए हैं, और दूसरा जो है ना सो ऑडियो के लिए हम जोड़ दिए 3 केबल को। और बाकी स्पीकर का केबल जो पहले से लगा हुआ था ना यहाँ पे वही है, दोनों में जो है ना सो वही स्पीकर का केबल है, जो पुराना वाला ही था वही है। तो यहाँ पे इस मॉड्यूल का जो है ना सेटअप यहाँ पे कंप्लीट हो गया इस प्रकार से। और ये 5 वोल्ट से जो है ना ऑपरेट होने वाला जो है ना सब मॉड्यूल है इस जगह पे। तो इसी का सेटअप हम यहाँ पे कर लिया। अभी से हम फाइनल कस ले रहे हैं, और कसने के बाद आप लोग को दिखाते हैं कि साउंड कैसा दे रहा है। एक बार तो हम चेक कर दिए, दूसरा बार फिर से चेक करके आप लोग को दिखाने वाले हैं इस जगह पे। तो यहाँ पे हम टीवी को चालू कर लिए हैं दोस्त, और साउंड आप लोग को यहाँ पे जो है ना ये रिमोट में हम म्यूट कर दिए हैं अभी। तो म्यूट कर दिए, तो माइक को हम रख दे रहे हैं इस जगह पे, देख सकते हैं माइक को हम रख दिए यहाँ पे। और यहाँ पे जो है ना से म्यूट हम कर लिए हैं, यहाँ से रिमोट से म्यूट कर लिए हैं। तो इसको यहाँ से हम ऑन कर ले रहे हैं, यहाँ से म्यूट को हम ऑन करेंगे। दौरान भी उन्होंने इस पूरे मुद्दे को पश्चिम बंगाल या और यहाँ पे म्यूट कर दिए किया, लेकिन इस जो है ना ये वाला स्पीकर में से अब दूसरा स्पीकर ये साइड में है, यहाँ पे रख दे रहे हैं। यहाँ पे भी हम रिमोट से जो है ना यहाँ से म्यूट को हटा रहे हैं इस जगह से, और अफगानिस्तान बांग्लादेश यहाँ पे देना स्टार्ट कर दिया। तो इस प्रकार से जो है ना आप एलईडी टीवी में जो है ना मॉड्यूल को लगा सकते हैं इजी तरह से, जिस प्रकार से हम लगा के दिखाएं। तो ज़्यादा टाइम ना लेंगे और इस जगह पे इस वीडियो को समाप्त करते हैं। कैसे कि आज हमको वीडियो को जो है ना से अकेले ही शूट करके बनाना पड़ा है, इसलिए हम उतना दिखा नहीं पाए। लेकिन जितना दिखा पाए उतना में अगर आपको कुछ समझ में आता है और चैनल पसंद पड़ता है तो मेरे चैनल पे आप लोग को स्वागत है, और पसंद पड़ता है तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए, जिससे हो सके कि हर टॉपिक पे आप लोग को वीडियो देखने के लिए मिले। और इस वीडियो को इसी जगह पे आप समाप्त करते हैं दोस्त।